हेलो दोस्तों, आज मैं अपने गुरुजी से मिलाना चाहता हूँ जो हमें कांवड़ यात्रा बाबा बैजनाथ धाम के लिए सही रास्ता दिखाएं। इन्होंने हमेशा मेरा साथ दिया है। जब जब ये बाबा धाम जाते हैं तब हमको लेकर जाते हैं और हमारा इनके ऊपर बहुत ही विश्वास बना हुआ है और हमारा विश्वास कभी टूटा नहीं। और जैसा हम चाहते हैं वैसा ही हमारे गुरुजी करते हैं, हमें हमेशा साथ देते हैं।